दोस्तों, जिंदगी तो हर कोई जीता है, लेकिन खुशहाल जिंदगी जीने का राज सिर्फ कुछ लोगों को ही पता है। क्या आप जानते हैं वो राज क्या है? आज की भाग दौड़ भरी जिंदगी में तनाव, बीमारियां और गलत खान पान हमारी खुशियों को धीरे धीरे छीन रहे हैं। लेकिन आयुर्वेद के पास है वो समाधान जो हमें सिर्फ स्वास्थ्य नहीं बल्कि खुशहाल जिंदगी जीना सिखाता है। आयुर्वेद सिर्फ इलाज नहीं करता, ये हमें सिखाता है कि शरीर, मन और हमारी आत्मा जो परमात्मा का अंश है उसको कैसे संतुलित रखा जाए। त्रिदोष सिद्धांत यानी वात, पित्त और कफ का संतुलन, यही है खुशहाल जिंदगी की कुंजी। दोस्तों, हमारे वात, पित्त और कफ ये अगर संतुलन में नहीं रहेंगे ना तो हम कभी स्वस्थ जीवन जी ही नहीं सकते हैं और स्वस्थ जीवन जीने की आशा भी नहीं कर सकते। वात, पित्त, कफ ये हमारे शरीर में ऐसे अमृत तुल्य हैं कि जिनके लिए हमें दिन रात लड़ाई करनी पड़ती है। अगर ये खराब हो जाएं तो हमारा पूरा जीवन खराब है। हमारे पास चाहे कितना भी धन हो, कितना भी कुछ भी हो, जब तक ये तीनों संतुलन में नहीं है तो हमको असली जिंदगी जीने का मजा आ ही नहीं सकता है। पर कुछ छोटे छोटे बदलाव आपकी जिंदगी को बदल सकते हैं। अब जानते हैं कि वो क्या हैं। सुबह उठकर गुनगुने पानी में नींबू और शहद मिलाकर पीना, रोजाना अभ्यंग यानी तेल मालिश करना जिससे शरीर और मन को शांति मिलती है। अब बात कर लेते हैं खान पान की। खान पान में सीजनल फल का सेवन करना और सबसे ज़रूरी आयुर्वेदिक के हिसाब से दिनचर्या का पालन करना। दोस्तों, खुशहाल जिंदगी का राज बहुत बड़ा नहीं है, बस इसे समझने और अपनाने की ज़रूरत है। आयुर्वेद हमें सिखाता है कि कैसे हम अपनी ज़िंदगी को संतुलित और आनंदमय बना सकते हैं। तो क्यों ना आज से ही हम शुरुआत करें। तो दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी खुशहाल बने और आप इस आयुर्वेदिक रहस्य को गहराई से समझें, तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम यहाँ लाते हैं हर दिन एक नई जिंदगी जीने की उल्लासमयी और उत्साहमयी वीडियो। हम यहाँ सिखाते हैं कि किस तरीके से आपको आयुर्वेद के हिसाब से जीना है। साथ ही हमारी बताई हुई नॉलेज आप दूसरों के साथ भी शेयर करें, जिसकी वजह से किसी और की भी ज़िंदगी बदल जाए। लेकिन आज हम वो राज बताने वाले हैं जो आपकी ज़िंदगी को पूरी तरह से खुशहाल कर देंगे। दोस्तों, क्या आप भी सुबह उठते ही थकान महसूस करते हैं? दिन भर भाग दौड़ के बाद ऐसा लगता है जैसे ज़िंदगी सिर्फ एक बोझ बन गई है। रुकिए, ये सब इसलिए है क्योंकि आपने अपनी ज़िंदगी में आयुर्वेद का कनेक्शन खो दिया है। आयुर्वेद कहता है कि हमारी खुशियाँ सीधे जुड़ी हैं वात, पित्त और कफ से। जब ये तीनों दोष संतुलन में रहते हैं तो हमारी ज़िंदगी बड़ी खुशहाल होती है। जब ये संतुलन बिगड़ता है तो हमारी सेहत, हमारा मूड और हमारी पूरी ज़िंदगी बिगड़ जाती है। लेकिन इसे ठीक करना बेहद आसान है। रियली में दोस्तों, इसको ठीक करना बहुत ही आसान है। अब आप सोच रहे होंगे कि कैसे, लेकिन मैं बता रहा हूँ आपको कि इन तीनों दोषों को ठीक करना बहुत ही ज़्यादा आसान है। अब कैसे, चलिए जान लेते हैं कैसे। मैं आपको 3 टिप्स बताऊंगा इसके बारे में, वो आप ध्यान से नोट कर लेना कि कैसे इन तीनों को ठीक करना है। नंबर 1, सुबह उठते ही, जब आप सो के उठते हैं, सुबह ही गुनगुने पानी के साथ दिन की शुरुआत करें। 1 गिलास गुनगुना पानी पिएं। हो सके तो उसमें आधा नींबू निचोड़ लें, उसको पी लें। इससे आपकी बॉडी डिटॉक्स होती है। जब बॉडी डिटॉक्स होती है तो डिटॉक्स का मतलब तो आप समझते ही हैं कि सारी गंदगी बाहर हो गई। नंबर 2, रोज़ाना 10 मिनट तेल की मालिश करें। इससे तनाव, थकान गायब हो जाएगी।
नंबर 3, सोने से 2 घंटे पहले मोबाइल को साइड में रख दें और अपने आप को आराम दें। हो सके तो मेडिटेशन करें, इससे बेहतर नींद होगी और आपकी दिन भर की एनर्जी बढ़ जाएगी। इतना ही नहीं, ये छोटे छोटे कदम आपके शरीर को नेचुरल बैलेंस में लाएंगे। अब सोचिए, जब आप अंदर से खुश और स्वस्थ महसूस करेंगे तो आपकी ज़िंदगी कितनी खूबसूरत हो जाएगी। दोस्तों, ये थे वो सीक्रेट जिसे बड़े बड़े लोग भी फॉलो करते हैं, तो आप क्यों पीछे छोड़ रहे हैं। तो दोस्तों, याद रखें, खुशहाल ज़िंदगी का राज आपके हाथों में है, किसी के हाथों में नहीं है। तो आज से ही इसे अपनाना शुरू करें, क्योंकि जब आप खुश रहेंगे तो सारी दुनिया खुश रहेगी। तो दोस्तों, मेरा कहने का मतलब यही है कि आप अपने तीनों दोषों को संतुलित कर लें, आपकी ज़िंदगी हमेशा के लिए खुशहाल बन जाएगी। तो दोस्तों, इस वीडियो को अभी शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। नमस्कार दोस्तों, मिलते हैं आगे ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियो के साथ।